الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم والجد الصحيح كالأبي إلا في أربع مسائل وسنذكرها في مواضعها إن شاء الله تعالى ويسقط الجد بالأبي لأن الأب أصل في قرابة الجد إلى الميت والجد الصحيح لا تدخل في نسبته إلى الميت أم ترجمہ جد صحیح باپ کی طرح ہے مگر چار مسائل میں باپ اور دادا کے مابین فرق ہے عنقریب ان مسائل اربعہ کو انشاءاللہ ان کے اپنی جگہوں پر ذکر کریں گے دادا باپ کی وجہ سے ساقط ہو جاتا ہے کیونکہ دادا کی نسبت میت سے جوڑنے میں باپ اصل ہے جد صحیح کی تعریف یہ ہے کہ جد صحیح وہ مذکر اصل بعید ہے جس کی نسبت میت سے جوڑنے میں ماں کا واسطہ نہ آئے جیسے ابو الابی عزیز طلبہ آج کی اس مجلس میں ہم احوال جد سے متعلق گفتگو کریں گے یہاں کل مباحث خمسہ پانچ مباحث ہیں بحث اول جد کے احوال اربعہ مع دلیل و مثال بحث ثانی باپ کی وجہ سے دادا کے ساقط ہونے کی کیا دلیل ہے بحث ثالث ویسقط الجد بالابی مصنف کی عبارت پر دو اہم اشکال اور ان کے جواب بحث رابع مسائل اربعہ کی تفصیل بحث خامس جد کے احوال اربعہ کی وجہ حصر اب ہم تفصیلاً ایک ایک بحث پر گفتگو کرتے ہیں بحث اول جد کے احوال اربعہ مع دلیل و مثال جد کی کل چار حالتیں ہیں مصنف علیہ الرحمہ نے بڑی مہارت سے جد کی تین حالتوں کو باپ کے ساتھ میں مشابہت قرار دے کر بیان کر دیا والجد الصحیح کل ابی کہ جد صحیح دادا باپ کی طرح ہے یعنی باپ کی جو تین حالتیں تھیں وہی تین حالتیں ہو بہو مع دلائل کے دادا کی بھی ہیں تو وہ تینوں حالتوں کو مصنف نے تشبیہ دے کر بڑی آسانی سے بیان کر دیا اور وہ تین حالتیں امید ہے کہ آپ نے یاد کر لی ہوگی کہ باپ کی پہلی حالت سدس کی تھی اولاد ذکور کی موجودگی بیٹا پوتا پر پوتے میں سے اگر کوئی موجود ہو تو باپ کو سدس مل رہا تھا ایسے ہی یہاں دادا کو بھی اولاد ذکور بیٹا پوتا پر پوتے میں سے اگر کوئی موجود ہو تو دادا بھی سدس پائے گا باپ کی دوسری حالت تھی فرض مع تعصیب سدس و عصبا اولاد اناس بیٹی پوتی پر پوتی میں سے اگر کوئی موجود ہو ایسے ہی یہاں دادا کے ساتھ میں اگر بیٹی پوتی پر پوتی اولاد اناس میں سے کوئی آ جائے تو دادا بھی سدس و عصبا فرضیت سے بھی پائے گا اور رسوبت سے بھی پائے گا اور ان دونوں حالتوں کی وہی آیت کریمہ دلیل ہے جو ہم نے گزشتہ سبق میں بیان کر دیا وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَ السُّدُسُ مِمَّا تَرَكَ إِنْ كَانَ لَهُ وَلَدٌ وَلِأَبَوَيْهِ ماں باپ میں سے ہر ایک کو سدس ملے گا جبکہ مرنے والے نے اولاد چھوڑی ہو تو وَلِأَبَوَيْهِ میں ماں بھی ہے باپ بھی ہے اور لفظ اب میں دادا بھی داخل ہے جیسا کہ اشکال اور جواب کے ساتھ میں اس پر پوری تفصیلی گفتگو گزشتہ اسباق میں گزر چکی ہے تیسری حالت باپ کی عدم اولاد کی صورت میں عصبۂ محض بننے کی تھی کہ اگر مرنے والے نے اپنے پسماندگان میں اولاد ذکور اور اولاد اناس میں سے کسی کو نہ چھوڑا ہو اور باپ موجود ہو تو باپ عصبۂ محض بنتا تھا ایسے ہی دادا اگر
किसी किस्म की औलाद ना हो तो वो भी असबाए महज बनेगा। दलील यहाँ पर वही है जो वहाँ बाप के अहवाल में हमने पेश की थी। فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ وَلَدٌ وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ कि अगर मरने वाला मर गया और उसने अपने पीछे किसी किस्म की कोई औलाद नहीं छोड़ी, وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ और मैयत के वालिदैन उसके वारिस हो रहे हों, यहाँ पर भी लफ्ज़ अब के अंदर दादा दाखिल है, तो فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ माँ को सुलुस मिलेगा। तरीके इस्तिदलाल इस तरीके से किया जाएगा कि माँ का हिस्सा सुलुस तो किताबुल्लाह ने बयान कर दिया, लेकिन दादा के हिस्से को बयान करने से कुरान खामोश है और यही खामोशी दादा के लिए असूबत की दलील है। तो बाप की जो तीन हालतें थी, औलाद जुकूर की मौजूदगी में सुदुस, औलाद इनास की मौजूदगी में सुदुस व असबा, किसी किस्म के औलाद के ना होने की सूरत में असबे महज, वही तीन हालतें यहाँ दादा की भी हैं, लेकिन दादा की चौथी हालत इन तीनों हालतों के लिए बमंजिले शर्त है। और दादा की चौथी हालत बाप की मौजूदगी में दादा साकित हो जाता है, यानी अगर बाप मौजूद है तो दादा महरूम हो जाएगा, उसको कुछ भी नहीं मिलेगा। ये जो चौथी हालत है ये ऊपर की तीनों हालतों के लिए शर्त की हैसियत रखती है कि दादा को औलाद जुकूर की मौजूदगी में जो सुदुस मिलेगा, शर्त है कि बाप ना हो। दादा को औलाद इनास की मौजूदगी में जो सुदुस व असबा मिलेगा, शर्त है कि बाप ना हो। दादा अदम औलाद की सूरत में जो असबा महज बन रहा है, शर्त है कि बाप ना हो। अगर बाप मौजूद है तो चौथी हालत दादा साकित हो जाएगा। दलील इस चौथी हालत की अल अकरब फल अकरब है कि बाप मय्यित से बिला वास्ता मंसूब हो रहा है, कि बाप को मय्यित से जोड़ने में बीच में कोई वास्ता नहीं आ रहा है, लिहाजा ये अकरब हुआ। और अबुल अबी बाप का बाप दादा, इस दादा की निस्बत मय्यित से जोड़ने में बीच में बाप का वास्ता आ रहा है, इस बाप के वास्ते के आने की वजह से दादा मय्यित से दूर हो गया। और बाबे मीरास का ये मुसल्लमा जाप्ता है कि अकरब वारिस होता है और आबाद महजूब हो जाता है। ये चारों हालतों को हम मिसाल से समझते हैं इसलिए कि तमसील से तफहीम में तसहील होती है, लिहाजा बोर्ड पर फोकस करें। जद के अहवाल, जद की ये पहली हालत सुदुस की है औलादे जुकूर की मौजूदगी में। आप मिसाल में देख रहे हैं कि मरने वाले ने इब्न औलाद जुकूर में से बेटा छोड़ा, इसी बेटे की वजह से दादा को यहां फर्जियत से सुदुस मिल रहा है और बेटा असबा बन गया। सुदुस के हमनाम अदद छह से मसला बना, छह का छठा हिस्सा ये दादा को मिल गया। माँ बाकी यानी छह में से जब एक को माइनस कर दिया तो जो बचा पांच है वो बेटे ने ले लिया असूबत की वजह से। तो आप ये फोकस कीजिए कि मरने वाले ने अपने पसमानदगान में औलाद जुकूर में से इब्न को छोड़ा और इब्न की मौजूदगी में यहां दादा को सुदुस मिल रहा है। दादा की दूसरी हालत सुदुस व असबा की है औलाद इनास की मौजूदगी। आप देख रहे हैं वारिसीन में बिंत औलाद इनास में से मौजूद है, हमने उसको निस्ब दे दिया। इसी औलाद इनास बिंत की वजह से दादा सुदुस व असबा, सुदुस फर्जियत से भी पा रहा है और असबा भी बन रहा है। यहां पर भी मसला छह से बना, छह का निस्म ये हमने आधा बिंत को तीन दे दिया और छह का छठा हिस्सा फर्जियत की बुनियाद पर दादा को दे दिया। एक और तीन ये कुल हो गए चार, फर्जियत से जो बट गए। चार को हमने छह में से माइनस किया तो दो बचा, वो दो दादा ने असूबत की बुनियाद पर ले लिया। तो आप यहां देख रहे हैं औलाद इनास की मौजूदगी में दादा सुदुस व असबा फर्जियत से भी पा रहा है और असूबत से भी पा रहा है। फर्जियत से एक हिस्सा पा रहा है और असूबत से दो हिस्सा पा रहा है। दादा की तीसरी हालत असबे महज अदम औलाद की सूरत। आप यहां मिसाल में फोकस कीजिए कि मरने वाले ने अपने पीछे दादा छोड़ा, औलाद जुकूर भी नहीं है और औलाद इनास भी नहीं है, दादा असबा बन गया, मरने वाले की पूरी प्रॉपर्टी के एक हिस्से किए गए और वह इंदल इनफिराद यू हरीज जमी अलमाल, असूबत की वजह से दादा ने पूरा ले लिया। तो आप देख रहे हैं दादा यहां सिर्फ असबे महज। दादा की चौथी हालत हजब है, बाप की वजह से जद महरूम होगा। अबुल अबी बाप का बाप दादा और यहां बाप मौजूद है तो इस बाप की वजह से ये दादा महरूम हो गया। ये हमने मीम लिख दिया, ये महरूम की निशानी है। और बाप यहां असबे महज हुआ।
लिहाजा बाप की वजह से दादा महरूम हो रहा है। ये आपको मिसालों के जरिए भी हमने समझा दिया। बहसे थानी, दादा की जो चौथी हालत है कि बाप की वजह से दादा साकित हो जाता है, उसकी क्या दलील है, क्या बुनियाद है? तो इसको यूं समझिए कि अबुन बाप, अबुल अबी बाप का बाप, तो ये बाप हुआ वास्ता और अबुल अबी दादा हुआ जुल वास्ता, यानी ये दादा इसी बाप के वास्ते से मैयत से जुड़ रहा है, मैयत से इसकी कराबत मुत्तसिल हो रही है। दादा की निस्बत मैयत से जोड़ने में ये बाप बमंजिले वास्ता है और ये दादा जुल वास्ता है। और याद रखना, बाबे मीरास में वास्ते की मौजूदगी में जुल वास्ता साकित हो जाता है। जैसे इसको एक अलग मिसाल से मैं समझाऊं, इबनुन इबनुल इबनी, इबनुन बेटा, इबनुल इबनी पोता, तो अब ये इब्न वास्ता है इस इब्नुल इब्न के लिए, लिहाजा ये इब्नुल इब्न पोता जुल वास्ता है, तो वास्ते की मौजूदगी में इब्नुल इब्न पोता साकित हो जाएगा। मालूम ये हुआ कि जब वास्ता की मौजूदगी में जुल वास्ता साकित हो रहा है, तो यहां ये दलील काम कर रही है कि वास्ता ये अकरब है, इसलिए कि इब्न डायरेक्ट मैयत की तरफ मंसूब हो रहा है, अबुन बाप डायरेक्ट मैयत की तरफ मंसूब हो रहा है, और अबुल अबी दादा ये बाप के वास्ते से मैयत की तरफ मंसूब होने की वजह से अबाद है, इब्नुल इब्न ये इब्न के वास्ते से मैयत की तरफ मंसूब होने की वजह से अबाद है, और इनकी बनिस्बत अब और इब्न यानी बेटा और बाप ये अकरब है बिला वास्ता मैयत की तरफ मंसूब होने की वजह से। तो अकरब की मौजूदगी में अबाद साकित हो जाता है, वास्ते की मौजूदगी में जुल वास्ता साकित हो जाता है, और चूंकि बाप ये दादा के लिए वास्ता है और दादा जुल वास्ता है, और जब कायदा ये हुआ कि जुल वास्ता वास्ते की मौजूदगी में साकित हो जाता है, अबाद दादा अकरब बाप की वजह से साकित हो जाता है, इसलिए बाप की मौजूदगी में दादा महरूम हो जाएगा। बहसे थालिस, वयस कुतुल जद्दु बिल अबी, वयस्कुतुल जद्दु बिल अबी, इबारत पर दो अहम इश्काल और उनके जवाबात। मोतरिस का पहला एतराज इस इबारत को लेकर यह है कि मुसन्निफ अलैहि रहमान ने वयस्कुतुल जद्दु बिल अबी लअन्नल अब असलुन फी कराबतिल जद्दी इलल मय्यिती, के बाप की वजह से दादा साकित हो जाता है क्योंकि दादा की निस्बत मैयत से जोड़ने के लिए बाप असल है। इसको लेकर मोतरिज ने बड़ा बारीक एतराज किया। पहले एतराज को समझते हैं, फिर उसके दो जवाब दिए जाएंगे। तो पहला एतराज यह है कि बाप की वजह से जो दादा साकित हो रहा है, गौर करने से मालूम हुआ वो तीन मानी की वजह से। पहला माना, बाप चूंकि असल है, फरा नहीं है बल्कि असल है। दूसरा माना, बाप अकरब है, बाप अकरब है और दादा अबाद है। और तीसरा माना, बाप वास्ता है और दादा जुल वास्ता है। अभी आपको समझाया कि बाप इस दादा की निस्बत मैयत से जोड़ने में वास्ता है, तो बाप वास्ता हुआ और दादा जुल वास्ता हुआ, और कायदा है वास्ते की मौजूदगी में जुल वास्ता साकित हो जाता है। तो बाप में तीन मानी है। पहला माना, बाप असल है। दूसरा माना, बाप के अंदर अकरबियत का माना है, कुर्ब का माना है। और तीसरा माना, बाप में इदला यानी वास्ता होने का माना है। मोतरीज ये इश्काल कर रहा है कि जब इन तीन मानी की बुनियाद पर जो बाप में मौजूद है, दादा को बाप की वजह से साकित कर दिया गया, तो मां की मौजूदगी में औलादुल उम अखियाफी भाई बहन, मां शरीक भाई बहनों को भी साकित हो जाना चाहिए। कैसे? इसलिए कि औलादुल उम ये फरा है, अखियाफी भाई बहन, और इनके लिए मां ये असल है। तो उधर बाप में भी असल होने का माना है और यहां मां में भी असल होने का माना है। पहला माना आ गया मां में। दूसरा माना,
ये माँ मैयत की तरफ बिला वास्ता मंसूब हो रही है। जैसे बाप मैयत की तरफ बिला वास्ता मंसूब हो रहा है, ये अकरबियत का माना जैसे बाप में है ऐसे माँ में है। बरखिलाफ औलादुल उम के, माँ शरीक भाई बहनों के, कि इन माँ शरीक भाई बहनों को मैयत की तरफ मंसूब कराने के लिए, मैयत की तरफ पहुंचाने के लिए ये माँ वास्ता बन रही है। तो जब ये माँ वास्ता बन रही है तो ये अबाद हो गए और माँ अकरब हो गई। मालूम ये हुआ कि बाप की तरह यहाँ माँ और औलादुल उम में माँ के अंदर दूसरा माना भी आ गया, असल होने का माना भी आ गया और अकरब होने का भी माना आ गया। तीसरा माना वास्ता, जैसे वहां बाप दादा के लिए वास्ता हो रहा था, ऐसे यहां माँ इन औलादुल उम के लिए वास्ता है और ये औलादुल उम इसी माँ के वास्ते से मैयत की तरफ मंसूब होने की वजह से जुल वास्ता है। तो जब बाप में तीनों मानी है, असलियत का भी माना है, अकरबियत का माना भी है और वास्ता होने का भी माना है, तो जैसे बाप की मौजूदगी में दादा साकित हो रहा है, ऐसे ही माँ की मौजूदगी में, इसलिए कि माँ के अंदर असल होने का माना आ गया, औलादुल उम की फरा करार हो गई। माँ के अंदर अकरब होने का माना आ गया, औलादुल उम आबाद है। माँ के अंदर वास्ता होने का माना आ गया, औलादुल उम जुल वास्ता है। तो जब इस माँ के अंदर भी तीनों मानी आ गए तो इस माँ की वजह से भी औलादुल उम को साकित होना चाहिए, जबकि औलादुल उम माँ की मौजूदगी में साकित नहीं होते। जैसे कि इस मिसाल पर फोकस कीजिए, मिसाल से उसको समझते हैं। अख लिउम्मिन, अखियाफी भाई, माँ शरीक भाई और उम माँ। तो अब आप यहां देख रहे हैं माँ असल है और ये अखियाफी भाई उसी से पैदा हुआ है, तो ये हो गया फरा। पहला माना माँ के अंदर असल का आ गया। दूसरा माना ये उम मैयत की तरफ बिला वास्ता मंसूब हो रही है इसलिए अकरब है, और अखियाफी भाई माँ के वास्ते से मैयत की तरफ जा रहा है, जैसे अबुल अब दादा बाप के वास्ते से मैयत की तरफ जा रहा है, तो ये हो गया अबाद। और तीसरा माना ये वास्ता है और अखली उम ये जुल वास्ता है, कि ये अखली उम इसी माँ के जरिए मैयत की तरफ मंसूब हो रहा है, तो ये जुल वास्ता हो गया और माँ वास्ता है, और वास्ते की मौजूदगी में जुल वास्ता साबित हो जाता है। तो ये तीन मानी जब माँ में मौजूद हैं तो मोतरिज ये कह रहा है कि इस माँ की वजह से अखल उम औलादुल उम को महरूम होना चाहिए, जबकि आप मिसाल में देख रहे हैं वलहु अखुन औ उख्तुन फलिकुल्लि वाहिदिम मिनहुम सुदुस, हमने उसको सुदुस दिया और माँ को सुदुस दिया। तो माँ की मौजूदगी में औलादुल उम मोतरिज ये कह रहा है कि ये मानी सलासा की वजह से साकित होना चाहिए, जबकि यहाँ साकित नहीं हो रहा है, बल्कि ये औलादुल उम अगर मुतअद्दद आ जाए, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं अखली उम तीन है, तो ये मुतअद्दद होने की वजह से ये औलादुल उम माँ को महरूम कर देते हैं। बरक्स हो गया कि माँ को हाजिब होना चाहिए और औलादुल उम को महजूब होना चाहिए, लेकिन जब औलादुल उम मुतअद्दद हो तो ये हाजिब बन जाते हैं और माँ के अंदर मानिए सलासा के मौजूद होने के बावजूद माँ महरूम हो जा रही। तो एक बड़ा इश्काल है। इस इश्काल के दो जवाब, पहला जवाब ये है कि बाप और दादा पर माँ और औलादुल उम को कयास करना ही सही नहीं, इसलिए कि बाप के अंदर सबबे इर्स दो है। नंबर एक, बाप में इर्स बिल फर्ज भी है, और नंबर दो, बाप में इर्स बिल तासीब भी है। जैसा कि अहवाले अब के तहत गुजर चुका कि बाप औलादे इनास की मौजूदगी में सुदुस भी पाता है और असबब भी बनता है। मालूम ये हुआ कि बाप के अंदर विरासत के दो दो असबाब हैं, वो इर्स बिल फर्ज भी अपने अंदर रखता है और इर्स बिल तासीब भी अपने अंदर रखता है, बरखिलाफ माँ के, कि माँ के अंदर सबब इर्स सिर्फ एक है और वो है इर्स बिल फर्ज। तो बाप ये अकवा हुआ और माँ ये अजाफ हुई, अकवा पर अजाफ को कयास करना कयास माल फारिक है। मालूम ये हुआ कि बाप जब असल है तो बाप के अंदर सबब इर्स के मुतअद्दद यानी डबल सबब इर्स के पाए जाने की वजह से जद साकित हुआ, लेकिन उम औलादुल उम के लिए हाजिब नहीं होगी,
इससे ये मालूम हुआ कि इस्कात के लिए मुतलक असल होना काफी नहीं है बल्कि असले कवी होना जरूरी है, और बाप असले कवी है और माँ मुतलक असल है, तो मुतलक असल को असले कवी पर कयास किया, लिहाजा ये कयास माल फारिक है। दूसरा जवाब ये है कि ये जो कहा जा रहा है कि बाप की वजह से दादा साकित हो जाएगा क्योंकि बाप असल है, बाप दादा के मुकाबले में अकरब है, बाप वास्ता है और दादा जुल वास्ता है, ये सारे जो कवायद बयान किए गए ये बाबी मीरास का एक ऐसा कायदे कुल्लिया है, एक ऐसा जाब्ते कुल्लिया है कि इसके तहत कसीर जुजियात आती हैं, लेकिन याद रखें इस पर अमल उस वक्त होगा जबकि ये नस के खिलाफ ना हो। और ईरासु औलादिल माल यानी माँ के साथ में औलादुल का वारिस होना ये नस से कतई से साबित है। قُلِلَّهُ يُفْتِيكُمْ فِي الْكَلَالَةِ إِنِ مُرُؤٌ هَلَكَ لَيْسَ لَهُ وَلَدٌ وَلَهُ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَ السُّدُسُ کہ اگر کوئی مرد کلالہ بن کر مر جائے، اگر کوئی عورت کلالہ بن کر مر جائے، جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کلالہ کی تفسیر پوچھی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لم يدع ولدا ولا والدا، جس نے اپنے پیچھے نہ تو اولاد چھوڑی ہو، الولد فیہ الذکر والانثی، औलादे जब मैं वलद बाबे मीरास में जब वलद बोला जाए तो याद रखना वहां मुजक्कर और मुअन्नस दोनों किस्म की औलाद आ जाती। वला वालिदन और ना ही वालिद छोड़ाओ, तो वालिद में बाप भी आएगा, दादा भी आएगा, परदादा भी आएगा, सब आएंगे लेकिन मां नहीं आएगी। मालूम यह हुआ कि औलादुल उम के वारिस होने के लिए लम यदा वलदन वला वालिदन, औलाद का ना होना और वालिद का ना होना जरूरी है, और वो लफ्ज वालिद में बाप तो मौजूद है लिहाजा बाप की वजह से औलादुल उम साकित, वालिद में दादा तो मौजूद है लिहाजा दादा की मौजूदगी में औलादुल उम साकित, लेकिन वालिद के लफ्ज में मां मौजूद नहीं है, और जब मां मौजूद नहीं है तो ईरासु औलादिल उम मअल उम यानी औलादुल उम का मां के साथ में वारिस होना ये नस्से कतई से साबित है। और जब नस्से कतई से साबित है तो एक कायदे को लेकर कि उम के अंदर मानिए सलासा मौजूद है, लिहाजा इन मानिए सलासा की वजह से औलादुल उम को साकित करो, उस पर अमल नहीं किया जाएगा। कायदे और जाब्ते पर उसी वक्त अमल किया जाता है जबकि वो नस के खिलाफ ना हो। तो बाप की वजह से दादा का जो साकित होना पाया गया यहां इस कायदे पर इसलिए अमल किया गया कि अकरब की मौजूदगी में अबाद साकित, वास्ते की मौजूदगी में जुल वास्ता साकित, क्योंकि यहां नस के खिलाफ नहीं हो रहा है बरखिलाफ मां और औलादुल उम के, कि अगर हम यहां अकरब की मौजूदगी में अबाद को साकित, वास्ते की मौजूदगी में जुल वास्ते को साकित, इस कायदे कुल्लिया पर अगर हम अमल कर लें, इस जाब्ते कुल्लिया पर अगर हम अमल कर लें तो नस्से कतई के खिलाफ लाजिम आएगा, और नस्से कतई के खिलाफ जाब्ते पर अमल करते हुए नहीं किया जा सकता, यहां जाब्ते को छोड़ दिया जाएगा। इसलिए यहां हमने जाब्ते को छोड़ दिया और नस को पकड़ लिया, और मां की मौजूदगी में औलादुल उम अला हाल ही वारिस हो गरचे मां में मानिए सलासा मौजूद हो। मोतरिस का दूसरा एतराज के बाप में जब दो सबब इर्स मौजूद है, कि बाप इर्स बिल फर्ज भी रखता है और इर्स बिल तासीब रखता है, तो ये दो सबब इर्स तो दादा में भी मौजूद है कि दादा भी इर्स बिल फर्ज रखता है और इर्स बिल तासीब अपने अंदर रखता है, जैसे कि आज ही की मजलिस में जिक्र किया गया कि दादा सुदुस व असबा पाएगा औलाद इनास की मौजूदगी में, मजीद ये कि दादा ये तो बाप का भी असल है। तो दादा में दो जहते हो गई, नंबर एक वो भी अपने अंदर दो सबब इर्स रखता है, नंबर दो दादा ये बाप का भी असल है, तो बाप की मौजूदगी में दादा को साकित होना चाहिए, जबकि यहां बाप की मौजूदगी में दादा को साकित किया जा रहा है। तो उसका जवाब यह है कि याद रखें सबब इर्स असबियत को ज्यादती कुर्ब की वजह से तरजीह हासिल होती, यानी बाब असूबत में कुर्ब और अकरबियत की वजह से उसको तरजीह हासिल होती है। जैसे कि मैंने अभी मिसाल के जरिए समझाया कि इब्न और इब्नुल इब्न, तो इब्न ये अकरब है और इब्नुल इब्न ये पोता अबाद है, और बाबे मीरास में हर अकरब को तरजीह हासिल होती है अबाद पर, ऐसे ही यहां बाप
ये बिना वास्ता मैयत की तरफ मनसूब होने की वजह से अकरब है, और अबुल अबदादा ये बाप के वास्ते से मैयत की तरफ मनसूब होने की वजह से अबाद है, और हर अकरब को अबाद पर फौकियत हासिल होती है, यह असूबत का कायदा है। इस वजह से दादा के बाप के भी असल होने के बावजूद चूंकि वो अबाद का माना अपने अंदर रखता है और बाप अपने अंदर अकरबियत का माना रखता है, इस वजह से बाप की मौजूदगी में दादा साबित हो जाए। चौथी बहस, दादा के अहवाले अरबा की वजह हस्त, दादा की चारों हालतों को याद रखने का एक आसान नुस्खा मैं आपको दे दूं। इब्तिदान दो हालतें होंगी, या तो मरने वाले ने अपने पीछे बाप को छोड़ा होगा दादा के साथ, या बाप को नहीं छोड़ा होगा। अगर बाप को छोड़ा है तो दादा महरूम, और अगर उसने बाप को नहीं छोड़ा है तो फिर दो हालतें, या तो किसी किस्म की औलाद छोड़ी होगी या नहीं छोड़ी होगी। अगर किसी किस्म की औलाद नहीं छोड़ी है तो दादा असबए महज, और अगर औलाद छोड़ी है तो फिर दो हालतें, या तो औलादे जुकूर होंगी, अगर औलादे जुकूर है तो दादा को फर्जियत महज से सुदुस मिलेगा, और अगर औलादे इनाज छोड़ी है तो दादा को फर्ज मअत्तासीब सुदुस व असबा दोनों तरीके से मिलेगा। अजीज तलबा, यहीं पर हम अपने सबक का इख्तिताम करते हैं। पांचवी जो बहस थी, इल्ला फी अरबाई मसाइला, मसाइले अरबा की तफसील और उसकी वजाहत, इंशाअल्लाह इसको आइंदा मजलिस में जिक्र किया जाएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।